अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक-ठाक होंगे, अपने घरों में खुशबाश होंगे। वेलकम टू माय चैनल ईट ऑन विद तस्मिया और मैं हूँ तस्मिया मौज़म। आज आपके साथ एक मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि चाय के साथ रूटीन में हमारे घरों में बनता है। सुबह टाइम में हम इसको अंडे पराठे को बनाते हैं, लेकिन इसको मैं एक अलग तरीके से बना रही हूँ और इतना आसान है इसको बनाना कि जिस शख्स को कुकिंग नहीं भी आती, वो भी बड़े आराम से इसको झटपट बना लेगा और बहुत अच्छे से बना लेगा। ना ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ना ज़्यादा कोई और झंझट करना पड़ेगा, आसानी से बनकर तैयार हो जाएँगे। इसके लिए सबसे पहले एक बाउल लेंगे और इस बाउल में मैं 2 अदद अंडे डालूँगी। ये दूसरा अंडा भी मैंने डाल दिया। अंडे डालने के बाद इसके अंदर 1 चॉप की हुई प्याज़ डालेंगे। प्याज़ को अच्छे से चॉप कर लें। फिर ये 2 से 3 सब्ज़ मिर्च हैं, इनको चॉप किए है मैंने, वो इसमें शामिल कर दी हैं। तकरीबन 2 टेबलस्पून के बराबर धनिया है, वो भी इसमें शामिल कर दूँगी। फिर स्पाइसेस में 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स यानी कि दड़ा मिर्च, हाफ़ टी स्पून सफ़ेद ज़ीरा और इसके बाद 1 कप दूध। इन सब चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर 1 कप आप मैदा ले लें, आटा गंदम का आटा ले लें या वाइट आटा ले लें, जो भी आपको दिल करे या जो आप घर पे इस्तेमाल करते हैं, आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैं सफ़ेद आटा यहाँ पर वाइट आटा का यूज़ कर रही हूँ। मैंने इसको अच्छे से यहाँ पे अब डालने के बाद मिक्स करना है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है और अब एक पैन लेंगे। पैन को सबसे पहले ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर देंगे। सारी तरफ ऑयल लगाने के बाद इस बैटर को फिर अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि ये थोड़ी देर रखने के बाद आटा नीचे बैठ जाता है और हम इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इस पैन में शामिल करेंगे। पैन के मुताबिक 1, 2 या 3 जितने भी चम्मच आपके इसमें डाल सकें वो आप डालेंगे और इस तरह पैन को हिलाते हुए पराठे की शेप दे लेंगे। ये देखिए मैंने पराठे की शेप इसको दे ली है और इसको अब बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखेंगे, बल्कि मीडियम फ्लेम के ऊपर इसको इसी तरह छोड़ देंगे जब तक इसकी साइड्स पे कलर अच्छे से डार्क नहीं आ जाता। अब ये देखिए कलर अच्छे से आ गया है। अब मैं इसकी साइड चेंज करूँगी। कितना अच्छा सा कलर आ चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। इसको अब थोड़ा-सा यहाँ पे भी ऑयल लगाएँगे। इस पराठे के अंदर ऑयल बहुत कम यूज़ होता है। आप इसको हिलाकर पकाएँ या चम्मच की मदद से हिलाते हुए पकाएँ। इसको बस हिलाएँगे ताकि सारी तरफ से अच्छे से इसका कलर आ जाए। अब ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा सा इसका कलर आ गया है। इसको आप क्रिस्पी भी कर सकते हैं, डार्क कलर देंगे क्रिस्पी हो जाएगा और अगर इसको ज़्यादा सॉफ्ट करना चाहें तो ज़्यादा क्रिस्पी ना करें। ये भी मैंने रेडी कर ली है। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ़ 2 अंडों से 4 पराठे मैंने झटपट रेडी कर लिए हैं। उम्मीद करती हूँ मेरी इस रेसिपी को आप पसंद करेंगे और आगे शेयर भी करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर योर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।